मैंने बनाया एक कस्टम पुश लॉक सिस्टम जो है सुपर इजी इंस्टॉल एंड रिमूव। ये 6 फीट विंग स्पैन का फोनिक्स आरसी प्लेन है। उसमें कुछ 3D प्रिंटेड पार्ट्स का भी मैंने यूज़ किया है। इस प्लेन का विंग लॉक के लिए कोई स्क्रू नट वगैरह का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पुश करो और लॉक हो गया, फिर पुश करो और रिमूव हो जाएगा। बहुत आसान है। इसी तरह का आरसी प्लेन रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और लाइक ज़रूर करिए।